शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। कारी हनीफ मुल्तानी साहब का बयान सुने और ईमान ताज़ा करें। अगर ये बयान आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उनवान है खलीलुल्लाह की कुर्बानियाँ। बयान मुलाजा फरमाएं। शुक्रिया। وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون وقال الله تبارك وتعالى قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنا ابن ذبيحين صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا إلهي رحمكم برماهما يا إلهي رحمكم برماهما أفوكم جملة غناه ماهما आज से मुहाजुर्म करदा बसे नेस तुम्हारा गैर तू दीगर कसे गर्बखानी बरबरानी बंदाए गर्बखानी बरबरानी बंदाए अर्चे हुक्मे तुस्तुजा खुर्सिंदाएं ई चुनी पैगंबरो सरदार महा ई चुनी पैगंबरो सरदार महा रब्बना सल्लिम व सल्लिम दाइमा। कुरान करीम की ये आयात दो जगह से मुख्तलिफ तिलावत की गई,
احکم الحاکمین پروردگار عالم نے سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جو صرف پیغمبر نہیں نبی نہیں ہزاروں نبیوں کے جد امجد ہیں کتنا مبارک ہوگا وہ اللہ والا جو خود بھی پیغمبر بیٹا بھی پیغمبر پوتا بھی پیغمبر پروتا بھی پیغمبر ساری لڑی پیغمبروں کی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس اللہ والے کی بڑی آزمائش کی اور قدم قدم پہ آزمائش کے میدان میں حضرت خلیل پورے اترے. بات کرنا بڑا آسان ہے اس کا نبھانا اور بھگتانا بڑا مشکل ہے. حضرت خلیل کی ذات ہے ہزاروں من لکڑوں کے کولوں میں شولوں میں چیخا میں پنگھوڑے میں بٹھا کر درمیان میں حضرت خلیل کو پھینک دیا. دنیا کی پوری طاقت کا یہ پروگرام ہے کہ خلیل کو جلا کر خاک کر دیا جائے اور رب جلیل کی قوت کا یہ پروگرام ہے کہ میرے خلیل کا ایک بال بھی نہ سڑے. پوری دنیا کفر سے بھری ہوئی ہے, بادشاہ سے لے کر معمولی آدمی تک سارا کفر ہی کفر تھا. اللہ کی ذات کو چھوڑ کر بتوں کی پرستش خود بناتے تھے, خود پوجتے تھے, خود گھڑتے تھے, خود ان کے سامنے ہاتھ باندھتے تھے. صبح سے لے کر شام تک ایک پتھر کو چھولا رگڑا صاف ستھرا کیا, شام آئی اسی کے آگے ہاتھ باندھ کے بیٹھ گیا. میری مشکل آسان کر دے, میری فلاں حاجت کو پورا کر دے, میری فلاں پریشانی کو دور کر دے. خدا ہنستا ہے, اور ظالم جب تو اس پہ سارا دن کلاڑے بجاتا رہا اگر یہ تیری مشکل کشائی کرتا تجھے نہ کہتا ہو پرے ہو مجھے کیوں کاٹتا ہے. مولانا تاج محمد صاحب امروٹی رحمۃ اللہ علیہ کا ایک جملہ ہے, فرمایا کرتے تھے پنجابی زبان میں, رب روٹھے تے مت کھسے. خدا جب ناراض ہوتا ہے سب سے پہلے عقل چھنتی ہے, پھر یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ وہی اللہ والا بزرگ ہے. ہم نے اعلان سنا کہ فوت ہو گیا, پھر ہم اس کے لیے کفن لائے, پھر ہم صابن لائے, پھر ہم خوشبو لائے, پھر ہم پھٹا لائے, پھر ہم نے پانی گرم کیا, پھر ہم نے اپنی مرضی کے ٹائم پہ نہایا, پھر اس کو کفن پہنایا, پھر اس کو چارپائی پہ ڈالا, پھر کندھوں پہ اٹھایا, اور پھر قبر کے نیچے ہم نے خود اتارا, پھر خود ہم نے مٹی ڈالی, پھر قبر کو بند کیا, پھر اوپر پکی قبر ہم نے بنائی, اور یہ سارا کرنے کے بعد پھر سجدے میں پڑ گئے کہ میری مشکل آسان کر دو. سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اسی شرکی کفری طاقت نے بڑا پریشان کیا. علل اعلان کہنے لگے, قالوا حرقوه وانصروه آلہتکم. او لوگو, او وزیرو, او سفیرو, او امیرو, آؤ اپنے خداؤں کی امداد کرو, اپنے معبودوں کی امداد کرو, اپنے حاجت رواؤں کی امداد کرو, ان کی مدد کے لیے آ جاؤ. قرآن ہے, وانصروا آلہتکم, آؤ اپنے خداؤں کی امداد کرو. ان کنتم فاعلین, اسے جلا دو, اس نوجوان کو ختم کر دو, اس اللہ والے کو ختم کر دو, اس خلیل کو ختم کر دو. یہ ایک کے ماننے والا ہے, یہ ایک ہی کا پجاری ہے, یہ ایک ہی کا طلبگار ہے, یہ کیوں کہتا ہے اور کوئی نہیں, کوئی نہیں, کوئی نہیں الا اللہ, ایک میرا پروردگار ہے جو سارے نظام کا مالک ہے. اس لیے کہتے ہیں قالو عرقوه, آؤ جلا دو, وانصروه آلہتکم, اپنے خداؤں کی مدد کرو. ان کنتم فاعلین,
अगर तुम कुछ करने वाले हो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम का वजूद अकदस, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जान कोलों में पड़ी है, शोलों में पड़ी है, आग के ढेर के बीच में पड़ी है। बारिश बरसाने वाला फरिश्ता आया और आके कहने लगा, खलील मुझे हुक्म दो, मैं बारिश बरसा दूं, सारी आग बुझ जाएगी, खत्म हो जाएगी। हजरत खलील ने ये नहीं फरमाया जल्दी कर, फरमाया ओ फरिश्ते तू किसके हुक्म से आया, मुझे परवरदिगार ने भेजा है। ओ फरिश्ते क्या मेरा ये हाल मेरे रब को मालूम है? फरिश्ता कहने लगा हाँ मालूम है। फरमाया दरमियान से हट जा, खलील जाने रब्बे जलील जाने, जिसका नाम लेता हुआ मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ, जिस जुर्म की पैदाइश में मुझे यहाँ फेंका गया। फरमाया तबारक अल्लज़ी बियदिहिल मुल्क, उसी का मुल्क है, उसी का राज है, उसी का मुल्क में उसी की बादशाहत है। बहुआला कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पे वही कादिर है। और फरिश्तो तुम्हारी इमदाद की कोई जरूरत नहीं, तुम्हारा तआमुन नहीं चाहिए, तुम्हारी नुसरत नहीं चाहिए, एक परवरदिगार की रजा मुझे चाहिए, वो राजी हो जाए बस। हजरत खलील ने जब ये फरमाया, परवरदिगार आलम ने वहीं से आवाज दे दी, कुलना या ना रुकूनी बारुदं व सलामन अला इब्राहिम, ओ आग ठंडी हो जा मेरे खलील पे, सलामती के साथ ठंडी हो जा। यही इब्राहिम अलैहिस्सलाम है, परवरदिगार आलम ने सैयदा हाजरा अता फरमा दी, छोटी सी बच्ची है। हजरत सारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अपने खामिंद हजरत खलील के साथ माई हाजरा का निकाह कर दिया। जवान हुई, इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हो गए, दो बेटे हैं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, इसहाक अलैहिस्सलाम जिनसे हजारों नबी पैदा हुए, और दूसरे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम जिनकी आल में से हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जात अकदस तशरीफ लाई। अल्लाह मियां ने आजमाया फौरन, उसको हक हासिल है, वो जिस तरह से चाहे आजमाए। बेनियाज जो ठहरा, आवाज आई मेरे खलील इस हाजरा को भी साथ लो, इस बच्चे को गोद में लो, और मेरे बैतुल्ला की बुनियाद में डलवाऊंगा, इन्हें दोनों को मैदान में छोड़ के आओ। सैयदा हाजरा अली सलातो सलाम को भी साथ लो, इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भी साथ लो, मैदान में छोड़ के आओ। www.shahideislam.com। साथ है हजरत हाजरा, बच्चा गोद में है, और खुदा बड़ा कारसाज है। मैं तुम्हें क्या बताऊं कि वो कितना बेनियाज है और वो कितना कादिर मुतलक है, जरा उसके हुक्म तो देखो। यूं फरमाया, खलील ये जो मेरी बंदी हाजरा है, जब मैदान में छोड़ के चलो तो इसको खुदा हाफिज कहने की तुम्हें इजाजत नहीं, यूं कहने की इजाजत नहीं कि मैं तुम्हें यहां बिठा के जा रहा हूं, बगैर बोले बगैर कहे यहां छोड़ के वापस हो जाओ। हजरत हाजरा गोद में लेके इस्माइल अलैहिस्सलाम को बैठ गई, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम वापस हो लिए तो पहले तो समझी कि शायद ये किसी जरूरत के लिए चले होंगे, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दूर पहुंच गए। अब हजरत हाजरा को ख्याल हुआ कि ये तो कहीं और चले हैं, जरा दिमाग में तसव्वुर तो बताओ, 100 मील में कोई आबादी नहीं, कोई बस्ती नहीं, कोई बंदा नहीं, कोई चरिंदा परिंदा नहीं, कख भी नहीं,
حضرت حاجرہ نے آواز دی ہے ابراہیم کہاں چلے؟ ابراہیم علیہ السلام نے مڑ کے نہ دیکھا، پھر آواز لگائی او میرے ابراہیم کہاں چلے، او ذرا بتاؤ تو صحیح، مڑ کے نہیں دیکھتے، دل میں آیا کیا بات ہوئی، ناراض تو نہیں ہو گئے؟ عرب کی قداور مائی، تندرست مائی، پیغمبر کی گھر والی اور ایک نبی کو گود میں لیے بیٹھی ہے، دوڑ لگائی حضرت حاجرہ نے اور دوڑ کر حضرت خلیل کا راستہ آ کے روک لیا اور دامن پکڑ کے کہنے لگی خدا کے لیے بتاؤ مجھے، میں جوان عورت ہوں، یہ تمہارا لخت جگر ہے، نور نظر ہے، کتنا خوبصورت بچہ ہے، یہاں پرندہ کوئی نہیں، چرندہ کوئی نہیں، آدمی کوئی نہیں، آبادی کوئی نہیں، ہمیں یہاں کیوں چھوڑ کے چلے ہو؟ اور اللہ پاک کا حکم ہے میری خلیل، خبردار میری اجازت کے بغیر زبان کو حرکت نہیں دینی۔ اللہ کی اجازت کے بغیر، اللہ کے اذن کے بغیر نبی اپنے لبوں کو حرکت نہیں دیتا، اپنی زبان کو حرکت نہیں دیتا، ہاں نہ نہیں کر سکتا جب تک اس مولا کا حکم نہ ہو، جب تک اس کی اجازت نہ ہو، اس وقت تک وہ ہاں نہ نہیں کرتا۔ حضرت حاجرہ پلہ پکڑے کھڑی ہے اور پھر رونے لگی خدا کے لیے میرا قصور بتاؤ، میرا جرم بتاؤ، میری خطا بتاؤ، میرا گناہ بتاؤ، میں معافی چاہوں گی، کس جرم کی پیدائش میں مجھے یہاں چھوڑ کے چلے ہو؟ حضرت حاجرہ سوچتی ہے کمال ہی ہو گیا، بولتے بھی نہیں، اللہ کی اجازت کے بغیر نبی پیغمبر اپنی گھر والی سے کلام نہیں کرتا اور ہم لوگ باوجود منع کرنے کے پرائی عورتوں سے گپے مارتے ہیں۔ حضرت سیدہ حاجرہ نے پوچھا او خلیل، کہیں اس پروردگار کا یوں حکم تو نہیں؟ اب بتاؤ، حکم بھی ہے اور بیوی پوچھ رہی ہے، ایمانداری سے بتاؤ، مسجد میں بیٹھے ہو، باوضو ہو، ہاں کہنے میں کیا حرج تھا؟ اگر خلیل ہاں کہہ دیتے ہیں اس میں کیا حرج ہے؟ اندازہ لگاؤ اللہ کی حضور میں نبی پیغمبر رسول کتنے اس کے در کے محتاج ہیں، اس کی اجازت کے بغیر نبی ہاں نہیں کہتا۔ خدا کی ذات ہماری سمجھ میں ہی نہیں آئی آج تک، موت کے وقت تو وہ خود ہی سمجھا دے گا، جب لگے گا نا موت کا جھٹکا پھر تو خدا ہی سمجھ میں ہماری ضرور آ جائے گی، لیکن اس وقت سمجھ میں آنے سے بنے گا کچھ نہیں، بنے گا کچھ نہیں اس وقت سمجھ میں آنے سے۔ حضرت حاجرہ نے پھر کہا خلیل، کہیں اس پروردگار کا یوں حکم تو نہیں، نبی کسی پہ ظلم نہیں کرتا، نبی کسی کو ستاتا نہیں، نبی کسی کو پریشان نہیں کرتا، کیا بات ہے، کہیں اس کا یوں حکم تو نہیں؟ حضرت خلیل کے منہ میں زبان بھی ہے لیکن ذرا سا سر کا اشارہ کیا، ہاں یوں بس۔ اب چاہیے تو یہ تھا کہ حضرت حاجرہ وہیں بیٹھ جاتی، دھاڑ دھاڑ کرتی، آئے مر گئی، آئے مر گئی، میرا تیرے ساتھ نکاح نہ ہوتا، میں تیرے نال نکاح نہ پاوا، کیا میں خرچہ تیرے نال ہو کے، بال میری گودیچ ہے، این کو تو گھن ونج اپنے کو، اے میرے متھے کیوں مرین دے ہو؟ کمال ہے حضرت حاجرہ کی، اللہ تعالی کی کروڑ ہاں رحمتیں نازل ہوں، سیدہ حاجرہ کی قبر مبارک پہ آمین کہو۔ اور خدا کی رضا جو ہی ہو تو ایسی ہو، خدا کو خوش کرنا ہو تو ایسا ہو، خدا کو ماننا ہو تو ایسا ہو۔ جہاں کھڑی تھی یہاں نہیں بیٹھی، بلکہ پیروں کے نشان تھے نا، جہاں حضرت خلیل پہلے بٹھا کے آئے تھے دوڑ کے گئی اور وہیں جا کے بیٹھی اور کہنے لگی خلیل پھر چلے جاؤ، میں جانوں رب جلیل جانے۔
अब तो हमारे दिलों के खदशात ही नहीं निकलते, हमारे दिलों में यकीन ही नहीं जमता। वो यकीन जो हम पैगंबरों को होता है वो हमें कहां नसीब हो सकता है, जो हजरत सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन की जमात को अल्लाह पाक ने यकीन बख्शा वो हमें कहां मिल सकता है। हमारा तो आधा चित्र है आधा बटेर है, सुबह कुछ है शाम को कुछ है, कुछ हेर रहा है। इस सूरत में क्या आदमी आगे बढ़ सकता है जो हमारी सूरत बनी हुई है, वो कौन सी सूरत होगी जो हम लोग आगे बढ़ करके निकलेंगे। सैयदा हाजरा अलैहिस्सलात वस्सलाम वहीं जा बैठी जहां हजरत खलील बिठा के आए थे, थोड़ी सी खजूरें हैं थोड़ा सा पानी है, गोद में लखते जिगर को लिए बैठी हैं, अपने अल्लाह अल्लाह कर रही हैं। आज अल्लाह अल्लाह करने का चस्का नहीं, कौन अल्लाह अल्लाह करे। जवानी में फुर्सत नहीं है, बुढ़ेपे में वैसे नहीं उठा जाता, वजू करने की हिम्मत नहीं रहती, कब्र में अल्लाह अल्लाह करने कौन देगा। बचपन वैसे खेल की नजर हो गया, जवानी बदमाशियों में कट जाती है, वैसे बकवास हाथ में खत्म हो जाता है। इसी को मजजूब कहता है, जो खेलों में तूने लड़कपन गंवाया, तो बदमस्तियों में जवानी गंवाई, जो अब गफलतों में बुढ़ेपा गंवाया, तो बस ये समझ जिंदगानी गंवाई। बचपन खेल की नजर हो गया, खेल में चला गया, कोई बात नहीं, बच्चा गालियां बकता है तो क्या हुआ, कंजरियों के गीत गाता है तो क्या हुआ, बड़ों की बेअदबी करता है तो क्या हुआ, माँ बाप की बेइज्जती करता है तो क्या हुआ। अभी बचपन है, जवानी का नशे में कट गई, बुढ़ेपे में वैसे कुछ नहीं बल पड़ता, नतीजा ये मरते वक्त ईमान की रत्ती फोल पल्ले मौजूद नहीं। कौन अल्लाह अल्लाह करे। इतनी अल्लाह अल्लाह किया करते थे औरत मर्द, एक माई बैतुल्लाह का तवाफ कर रही है, अल्लाह के घर का चक्कर लगा रही है और कहती है, मौला उस मोहब्बत की कसम जो तुझे मेरे साथ है। किसी सुनने वाले ने कहा, लड़की ऐसा मत कहो। कहने लगी, क्यों कि तुझे खुदा से मोहब्बत होनी चाहिए। वो कहने लगी, अगर उसको मुझसे मोहब्बत ना होती तो दुनिया सारी सोती है मैं जाकर खुदा का नाम लेती हूं, मुझे ये तौफीक मिलती ही ना। कई लोग कहते हैं जी हम तो मस्जिद में जाएंगे ही नहीं। जरा ईमानदारी से सोचो, हमारा जिससे बिगाड़ होता है शादी में उसको आने देते, बल्कि शर्त लगा लेते हैं, अगर फलां बैठेगा तो मैं नहीं बैठूंगा। वो आए कैसे। और खुदा जिसको अपने दरबार में ना आने दे, खुदा जिसका सजदा मंजूर ना करे, खुदा जिसकी तौबा कबूल ना करे, खुदा जिसकी खुदाई और अपनी अल्लाह अल्लाह उसके नाम जुबान से कबूल ना करे, उसको आने ही नहीं देता। दुनिया का दस्तूर है, शादियों में जिससे बिगाड़ होता है उसका नेंद्रा नहीं लोग लेते। अगर वो आके डाल भी दे सट भी दे फेंक देते हैं, ले जा तेरे नौतरे की हमें कोई जरूरत नहीं है, चावन अपना। तो यही खुदा की खुदाई का हाल है, जिसका वो कबूल नहीं करता उसका पैसा नेक काम की तरफ आने ही नहीं देता। लोग बड़े खुश रहते हैं, हम मौलवियों के बहकाई में कभी नहीं आए, खुदा करे तो कब्र तक ना आवे। सैयदा हाजरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को भूख लगी, प्यास लगी, खजूरें खत्म, पानी खत्म। भूख और प्यास की वजह से मां की छातियों से दूध उतरना बंद हो गया।
इतनी लंबी जुबान इस्माइल अलैहिस्सलाम ने निकाल दी, भूख और प्यास की वजह से बेताब हो गए, एड़ियां रगड़ने लगी माँ की गोद में, अम्मा का दिल दुखने लगा, इलाही अब मैं क्या करूं। दो पत्थर खड़े किए, एक ऊपर रख के जरा सी छांव बनाई, नीचे इस्माइल अलैहिस्सलाम को लिटा दिया। और फिर कुरान करीम कहता है, अल्लाह फरमाते हैं, मेरी रहमत की तलब में, मेरी बरकत की तलब में, मेरी जस्तजू में, इन्नस्सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह। कभी सफा पहाड़ी पे चढ़ती है माई, कभी मरवा पहाड़ी पे चढ़ती है, उस पहाड़ी पे से चढ़ती है अगली पे चढ़ने के लिए, ढलवान आ जाती है, निशान आ जाती है, बच्चा नजर नहीं आता, दौड़ कर चढ़ती है, कुरान को प्यार आया, इन सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह। मेरी बंदी हजरत हाजरा कभी सफा पहाड़ी पे चढ़ती थी, कभी मरवा पहाड़ी पे चढ़ती थी, हमन अज्जल बैता अमीरता मरा फला जुना वमन तकौआ खैर शाकिर अली। ओ हज करने वालों, उमरा करने वालों, मेरे घर का तवाफ करने वालों, ओ लोगों मेरा ऐलान सुनो, खुदा का ऐलान सुनो, खुदा का पैगाम सुनो। फरमाया लोगों, आइंदा चलने के बाद चाहे इस्माइल अलैहिस्सलाम क्यों ना हो, चाहे याकूब अलैहिस्सलाम क्यों ना हो, यूसुफ अलैहिस्सलाम क्यों ना हो, ईसाक अलैहिस्सलाम क्यों ना हो, अय्यूब अलैहिस्सलाम क्यों ना हो, मूसा कलीमुल्लाह क्यों ना हो, ईसा रूहुल्ला क्यों ना हो, इलियास अलैहिस्सलाम क्यों ना हो, कोई बड़े से बड़ा रसूल हो, बड़े से बड़ा पैगंबर हो, सहाबा में अबू बकर सिद्दीक जैसा क्यों ना हो, फारूक आदम जैसा क्यों ना हो, उस्मान ज़िन्नुरैन जैसा क्यों ना हो, अली मुर्तजा जैसा क्यों ना हो, सैयदना हसन हुसैन जैसा क्यों ना हो, मेरे नबी की लखते जिगर फातिमा जैसी क्यों ना हो, आयशा सिद्दीका जैसी क्यों ना हो, अब्दाल क्यों ना हो, गौस क्यों ना हो, कुतुब क्यों ना हो, कयामत तक के लिए कानून बना दिया, उसूल बना दिया, जाबता बना दिया, तरीका बना दिया। हाजरा हमें तूने मुझ पर तवक्कुल कर लिया, सारा जंगल तू अकेली मेरे नाम पे बैठ गई, तेरा मासूम बच्चा इतनी जुबान निकाल बैठा, तूने फिर भी मेरा ही नाम लेकर तलाश करती फिरी। चक्कर लगाया ना तो कानों में कहीं से आवाज आई, अब हजरत हाजरा के आंसू आ गए और फरमाने लगी, मैंने आवाज सुन ली, अगर मेरा लगते जिगर चल बसा फिर मैं तेरी इमदाद का क्या करूंगी। आके क्या देखती है, इस्माइल अलैहिस्सलाम ने रोते हुए वो जो जमीन में एड़िये रगड़ी, यहां से जमजम का चश्मा जारी हो गया, ये पानी पियो जो भूख का भी काम देगा, प्यास का भी काम देगा। यहां देख लो, हर दूसरे महीने साडा नलका खराब है जी, अगु मिस्त्री आंदा जी खराब तो होना थी, आप पानी तल्ले लहवैन, जमीन के नीचे पानी की इंतहा नहीं, पानी नीचे उतर गए, आखिर पानी नलके कामयाब नहीं, ट्यूबवेल जवाब दे गए। कितने हजार साल का अरसा गुजर गया, चार चार ट्यूबवेल 24 घंटे चलते हैं, पूरी दुनिया में जमजम जाता है, पूरी दुनिया वहां पीती है, आज तक जमजम के पानी के रंगत में, जायके में, बरकत में कोई फर्क नहीं आया। अल्लाह सबको नसीब फरमाए। और सच्ची पूछो ना, शहर बदल गया, बाजार बदल गए, रास्ते बदल गए, ऊंटों के बजाय गाड़ियां आ गई, हवाई जहाज आ गए, सब कुछ बदल गया, सब कुछ बदल गया, अगर नहीं बदला तो जमजम का पानी नहीं बदला। बयान ही वही पानी
जो इस्माइल अलैहिस्सलाम की नरमो नाजुक एड़ियों से निकला था वही पानी आज मौजूद है। अगर कोई बीमार हो जाए हाजी, चल ना सके, उसे भी रेड़ी में बिठाकर उस इलाके से घसीटा जाता है जहां माई हाजरा दौड़ी थी। अंदाजा लगाओ, जब बंदा उस पर तवक्कुल करता है तो खुदा उसकी अदाओं को कयामत तक जारी रखता है। बैतुल्लाह का तवाफ करते हैं, अल्लाह पाक जल्ले शानहू जितने लोग पहुंच गए सबका हज कबूल फरमाए, और जो नहीं जा सके ज़ियारत हरमैन से शरीफैन से सबको मालामाल फरमाए। दूसरा मौका आया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पे, यही चांद यही महीना सातवीं तारीख को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब देखा, सपना देखा कि अल्लाह पाक फरमाते हैं इब्राहिम मेरे नाम पे सदका कर, मेरे नाम पे सदका कर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम सुबह उठे, 100 ऊंट कुर्बान कर, 100 ऊंट कुर्बान कर दिए। 8वीं रात को फिर ख्वाब देखा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सुबह उठकर फिर 100 ऊंट और कुर्बान कर दिए। कईयों को तो ये बात सुनकर बुखार चढ़ रहा होगा कि यार हर रोज के 100 ऊंट कुर्बान कर देता था। ओ पैगंबरों का जद्द अमजद है, हजारों नबियों का बाप है, कि मेरे तेरे जैसा था वो? हम लोग कोई कुर्बानी करते, सर से उतारते, शेरों लावन आला काम है। हम क्या जाने खुदा की खुदाई को, उसकी रजा को और उसकी खुशनूदी की कदर को, जो उन लोगों को थी वो हमें 100 में से 1 हिस्सा भी नहीं हो सकती। पैगंबरों की शान निराली, पैगंबरों की आन निराली, वो बराए रास्त खुदा के नुमाइंदे होते हैं, खुदावंद करीम उनसे हम कलाम होता है, और अपनी आसमानी किताबें परवरदिगार आलम पैगंबरों को अता फरमाते हैं। चुनाचे फिर मालिक के कायनात ने आजमा लिया। वैसे भी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत ही निराली शान का पैगंबर है। एक बात आपको बताऊं, आप हैरान होंगे, सारी जिंदगी में मेहमान के बगैर इब्राहिम अलैहिस्सलाम खाना नहीं खाया करते थे। 5-5, 7-7, 10-10 मील में तलाश कर करके मुसाफिर पकड़ के लाया करते थे, मेहमान के साथ खाना खाते थे। एक हम हैं, अगर दुकान पे खूह पे पता चले ना कि तेरा फलाना रिश्तेदार आ रहा है, बुखार चढ़ जाता है, पहले ही शुरू हो जाता है बुखार। मेहमान नवाजी करना सुन्नत था, हमारे लिए फांसी बन गई, परेशानी का जरिया बन गया, आदत नहीं। चुनांचे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक दिन एक मेहमान लाए, बड़े दूर से मुसाफिर को पकड़ के लाए और उसके सामने खाना रखा, तो फरमाया पढ़ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो कहने लगा मैं तो इस नाम का मुनकिर हूं, मैं तो खुदा के नाम का ही मुनकिर हूं, उठा काफिर। इब्राहिम अलैहिस्सलाम को गुस्सा आया कि मेरे खुदा के नाम का मुनकिर है, चला दफा हो जाए यहां से, चला जा उठ के यहां से। वो चला गया, अल्लाह पाक की तरफ से जजर आई, मेरे खलील मुझे भी तो पता है कि ये मेरे नाम का मुनकिर है, बुढ़ा हो गया या इसकी इतनी उम्र हो गई, इससे कसम दे के तो पूछो इसको मैंने कभी भूखा रखा, मुझे भी तो मालूम है कि ये मेरे नाम का मुनकिर है, अच्छी तरह जानता हूं, मैंने सारी जिंदगी में इसे भूखा कभी नहीं सुलाया, तेरे दस्तरखान पे एक दिन आया धक्का दे दिया, क्यों धक्का दिया तुमने? इसी को कहता क्या वादाई, बस उठा कर रख अपना दस्तरखान तू, और है नहीं मेरे बंदों का रहमान
کر تو اپنا دسترخوان لپیٹ کے رکھ دے جا مہمانوں کو تلاش کرتا نہ آئندہ پھرنا تو نے میرے ایک بندے کو کیوں دھکا دیا میں بھی تو جانتا ہوں وہ میرے نام کا منکر ہے ابراہیم علیہ السلام نبی تو خدا کے دروازے کا محتاج ہے نا ہمارے زمانے کے پیر تو اگر ڈانگس اگرچہ ڈانگ سوٹا لے کر اللہ میاں پہ پل پڑتے ہیں مگر خدا کے سامنے نبی بڑا محتاج ہے جب اللہ کی طرف سے ڈانٹ آئی ابراہیم علیہ السلام پھر اس کے پیچھے بڑے میاں بڑے میاں او بزرگو او اللہ والے انہوں نے دیکھا پھر ابراہیم علیہ السلام آ رہے ہیں انہوں نے کہا چل میرے ساتھ کھانا کھائیے اس نے کمال ہے تیرے ابھی ابھی تو مجھے لے کے گیا تھا پھر دھکا دیا اور پھر بلانے آ گیا پہلے لے کے گیا تھا پھر دھکا دیا پھر بلانے آ گیا توجہ کرنا ابراہیم علیہ السلام رو پڑے فرمایا میں اپنے بس میں نہیں ہوں میری زبان میری آنکھ میری انگلی میرا سانس یہ اس مولا کے ہاتھ میں ہے جیسے وہ حکم دے گا مجھے وہ ایسا کرنا پڑے گا میں خود نہیں آیا میں اس رحمان کا بھیجا ہوا ہوں جس کا تو نام پسند نہیں کرتا وہ بوڑھا مسافر واپس آیا اور کہنے لگا خلیل پہلے خدا کا نام سکھا پھر کھانا کھلا جو خدا اتنا مہربان ہے کہ جو میری وجہ سے تجھے دھمکی ملی میں گناہگار کی وجہ سے تجھے ڈانٹ پڑی اور اس خدا کا مجھے نام سکھا وہ اس زمانے کا کافر تھا پھر بھی سمجھدار تھا آج کل کے ساتھ اگر کسی کو یوں ہو جائے گا نا اور اکڑے گا اور سانو تکا جاؤ گے کیا ہے اللہ کی طرف بھی ڈانٹ ملی گئی نہیں مندا ہے سانو من گن ہوں گی سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی نرالی عادت نرالی شان نرالا طریقہ کار مہمان کے بغیر کھانا نہیں کھانا اپنے بچے کا کولا کی رضا کے لیے قربان کر دینے کا پختہ عدم پروگرام تیار کرنا نہیں بلکہ اس پہ عمل کر کے دکھلا دیا کئی اللہ والے اسی قسم کے گزرے ہیں جنہوں نے اپنی آن اپنی شان مٹا کے رکھ دی شیخ العربی والعجم حضرت مولانا سید حسین احمد صاحب مدنی سب قید و رحمت اللہ علیہ میں نے ایک دو دن نہیں کئی مہینوں حضرت کے دسترخوان پہ 500 500 4 400 روزانہ کا مہمان دیکھا 200 250 300 روزانہ کا مہمان جتنے شہر دیوبند میں سودا خریدنے آتے تھے شام کو وہ سارے مولانا کے مہمان اور 3500 طالب علموں کے جتنے رشتے دار آتے تھے وہ سارے مولانا کے مہمان جوبن مظفر نگر کی تحصیل ہے جتنے لوگ تحصیل میں کام آئے اور نہیں بنا اگلے دن کرانا وہ سارے مولانا کے مہمان 4 ٹوکریاں مہمان پانوں پانوں کی چبا جاتے تھے 4 ٹائم چائے 2 ٹائم کھانا ناشتہ اور حضرت شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ سارے مہمانوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں شریک ہوتے ہیں کیوں نہ ہو خدا کی قسم یہ وہ برکتوں والا جوان ہے جس کو اللہ پاک نے 16 برس اپنے محبوب کے روزے پہ بٹھا کر اپنے محبوب کی حدیث پاک پڑھوائی 70,000 شاگرد مولانا حسین احمد مدنی کا عرب عرب میں ہے جس کو اپنی زندگی میں ہزاروں مرتبہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خام میں زیارت ہوئی اتنا بڑا مہمان نواز ہم نے زندگی میں دیکھا تو کیا سنا تک نہیں اور پھر ایک اور تماشا سارے مہمانوں میں کمزور نابینا لنگڑا للا مندا میلے کپڑوں والا جتنا ایسا دیکھا اتنا اپنے قریب بٹھانا اتنا ہی اپنے قریب بٹھانا خود اس کے ہاتھ پہ روٹی رکھنی خود سالن آگے بار بار بتانا یہی وجہ تھی کہ ان لوگوں نے انگریز جیسے ظالم کے سامنے آنکھ میں آنکھ ڈال کر
वो उसके नाक में दम किया, हिंदुस्तान की सरजमीन बर्रे सगीर पाकिस्तान हिंदुस्तान की सरजमीन छोड़ने पर मजबूर किया इन अल्लाह वालों ने अंग्रेज लानती को। इतना वफादार जवान कैद 4 साल की उस्ताद की हुई और मौलाना मदनी ने उस्ताद की खिदमत की वजह से अपने आप को भी 4 साल जेल में ही रखा। तो अगर उस्ताद को जेल चला जाए तो ज्यादा को लो ज्यादा इमदाद क्या करे सो, उस्ताद जी तुसा गलती की थी है, ईमान नाल यो जो काम नहीं करना चाहिए तो हमको क्या पई है, तो समझी थी अल्लाह अल्लाह करो। हथों उनका किता करीता जेड़ा है ना उनका जेड़े वेले ते बेड़ा ना पुड़ बंजे वल मुड़दे नहीं। मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह के घर से जेल में रहते रहते 19 जनादे निकल गए, परवाह नहीं। और जब भी किसी ने कहा मौलाना आ जाओ थोड़ी सी तो अपने अंदर जज्बात को ठंडा करो थोड़ी सी तो बदल जाओ, बस एक ही जवाब है हरी है शाख तमन्ना हरी है शाख तमन्ना अभी जली तो नहीं और जिगर की आग दबी तो है बुझी तो नहीं, जफा की तेग से गर्दन वफा शारों की कटी है बरसरे मैदान मगर झुकी तो नहीं। मौला को राजी करने पे लग गया उसे कटने कटाने का कोई गम नहीं होता, वो तो सिर्फ ये सोचता है कि मेरा रब मुझसे राजी हो जाए। काजी इल्मुद्दीन से मां ने कहा बेटा तेरे हाथों पे मेहंदी लगी हुई है तू कहां चला है। काजी इल्मुद्दीन अपनी अम्मा को कहता अम्मा मैं शादी करूं मेरे नबी की तौहीन होती रहे, मैं शादियां करूं मैं दूल्हा बना फिरूं मैं गोत बना फिरूं और मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन हो, राजपाल जैसा किरार काली कमली वाले की तौहीन किताबों में छापकर लोगों में तकसीम करे, मैं शादी नहीं करता। उन्होंने कहा फिर क्या प्रोग्राम है। उन्होंने कहा अम्मी अब तो जन्नत में शादी का इरादा है, अब तो जन्नत में शादी का प्रोग्राम है। बस गाजी मुद्दीन की मां भी मां थी, न रोई न धाड़ धाड़ की थी न शोर मचाया फड़ो ए मुंडा किथे चला हुए फड़ो ई को समझाओ ए गाला थी गया कमला थी गया। एक मौली साहब की तकरीर सुन के पागल हो गया, पकड़ियो पकड़ियो समझाओ इसे रखो में बांध दो। हाय हाय कुछ तो पैगंबर का इश्क था ना माँ के दिल में भी। जब बेटे ने कहा माँ नहीं रुकूंगा जाऊंगा, माँ ने भी झोली फैला के दुआ कर दी मौला मेरा बेटा है गुनाहगार अब चल पड़ा है कबूल करना तेरा काम है। मेरे मौला मेरी झोली को खाली ना लौटाना अब ये चल पड़ा है मंजूर फरमा। मौलाना काजी एहसान अहमद शुजाबादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि काजी इल्मुद्दीन जब जेल में था तो मैं मिलने गया मियां वाली सुपरिटेंडेंट जेल से, मैंने कहा कि हमारा एक कैदी है तुम्हारी फांसी की कोठरी में मैं मिलना चाहता हूं, तो वो रो पड़ा और कहने लगा मौलाना उसे कैदी ना कहो उसकी कोठरी की छत से लेकर आसमान तक मैं एक नूर की लाट देखता हूं। और हजरत काजी साहब फरमाते थे कि मैं जब काजी इल्मुद्दीन से मिला मुझे देखकर मुस्कुराया इतना मुनव्वर हुआ उसके मुस्कुराने से सारी कोठरी मुनव्वर हो गई। और जब मैंने पूछा कि तेरा क्या हाल है तो कहने लगा काजी साहब अगर मैं अपना हाल आपको बता दूं तो दुनिया में कोई रहना पसंद ही नहीं करेगा। उसने कहा क्यों क्या हाल है। कहने लगा जब से इस कोठरी में आया हूं अपने महबूब की इज्जत के लिए हर रात मैं सरकारे मदीना सब कह दो सल्लल्लाहु
अलैहि वसल्लम का दीदार करता हूं। हर रात मुझे अपने आका मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है और मुंतजिर हूं उस घड़ी का। किसका? कता के लिए फिरती है बुलबुल, लिए फिरती है बुलबुल चोंच में गुल, और ढूंढती है शहीद नाज की तुर्बत कहाँ है। मैं मुंतजिर हूँ कब फांसी लगूं, कब जन्नत में मेरा डेरा बन जाए। कुर्बानी के ऊपर बात कर रहा था। अर्ज करने का मकसद ये, इब्राहिम अलैहिस्सलाम से अल्लाह पाक ने ये सपने में हुक्म वही होती नबी का ख्वाब भी फरमाया, मेरी राह पर वो चीज कुर्बान कर जो दुनिया में तुझे सबसे ज्यादा महबूब हो। तो समझ गए कि इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी मांगी। तो सुबह उठकर उसका प्रोग्राम बनाया। 10वीं तारीख थी। कुरान करीम ने तफसील से इस वाक्य को जिक्र फरमाया। इंशाल्लाह ईद के मौके पर वो तफसील से मैं भी सुना दूंगा। कुरान करीम यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम से जो मशवरा किया, सलाह ली, बेटा बाप बैठे हैं पहाड़ी पे और दोनों ने जो मशवरा किया, सवाल जवाब किए, अल्लाह को उस पर इतना प्यार आया कुरान में नकल कर दिए, कुरान करीम में नकल फरमा दिया। बाप की गुफ्तगू भी, बेटे की गुफ्तगू भी। इसलिए बड़ा अजीम कारनामा है और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी वाले कारनामे को इतनी मकबूलियत आमा फरमाई, कयामत तक के लिए उसको जारी सारी कर दिया कि मेरे खलील उम्मत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह वाजिब है कि कयामत तक वो कुर्बानी करे। और ये जानवर जो कुर्बानी में किए जाते हैं, वो जानवर कुर्बान करेंगे, वो दुम्बे और बकरे कुर्बान करेंगे, वो गाय और भैंस कुर्बान करेंगे, वो ऊंट कुर्बान करेंगे। अल्लाह पाक ने वादा फरमाया, मेरे खलील मुझे अपनी किबरियाई की कसम, वो जानवर कुर्बान करेंगे, मैं उनको सवाब ऐसा ही दूंगा जैसे अपने बेटे को मेरे नाम पे कुर्बान कर दिया। और जितने भी कुर्बानी वाले जानवर के बदन पे बाल होंगे, एक एक बाल के बदले में एक एक नेक के लिख दूंगा। खून जमीन पे गिरने से पहले ही कबूल कर लूंगा। क्या खुदा की हम लोगों पे मेहरबानी है। हम लोग तो एक कुर्बानी मुश्किल से, वो भी पड़ोसियों के तानने से बचने के लिए, कोई ये ना कहे कि अब के इनका काम ढीला है, कुर्बानी नहीं हुई। अल्लाह को राजी करने के लिए तो 100 में से 10 ही करते होंगे। जिस नबी के हम उम्मती हैं, सरकारे मदीना सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर साल कुर्बानी करते थे। जितने साल की आपकी उम्र मुबारक होती थी उतने ही ऊंट ज़िबा फरमाते थे, और कितने ही ऊंट फरमाते थे ये मेरी सारी उम्मत की तरफ से मैं करता हूं। आज उम्मत में कितने लोग हैं जो अपने नबी हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से, हजरत सहाबा किराम की तरफ से, जिनकी चूतियों के सदके में तुम्हें कलमा मिला, ईमान मिला, कुरान मिला। सहाबा ना होते न तुम्हें कुर्बानी मिलती, न कुरान मिलता, न ईमान मिलता उनकी तरफ से। तो ये सारी चीजें अब तो किस्से हैं, कहानियां हैं, ख्वाब हैं। ये कौन इन चीजों को जाने। तो इंशाअल्लाह मंगल के दिन से कुर्बानी शुरू होगी। पीर के दिन से, पीर का दिन 9वीं की सुबह की तारीख से, फजर की नमाज के बाद से, तकबीरात तशरीक के नाम से, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, हर मर्द औरत बालिग पर ये पढ़ना फर्ज वाजिब है। फर्ज नमाज का सलाम फेरते ही ये पढ़ना वाजिब है, जो नहीं पढ़ेगा गुनाहगार होगा। 9वीं तारीख की फजर से लेकर 13वीं तारीख की असर तक ये जरूरी है हर मर्द औरत पे। और आपको मालूम है
जो नमाज नहीं पढ़ता उस पर तो न फर्ज है न वाजिब है न सुन्नत है मुस्तहब है, वो तो हई बख्शा बख्शाया। ये नमाजियों के लिए मुसलमान पर फर्ज है, काफिर पे फर्ज नहीं। मुसलमान पे नमाज भी फर्ज है, ये तकबीर भी फर्ज है। औरत आहिस्ता पढ़े, मर्द जोर से पढ़े, काफिर पे फर्ज नहीं है। कुर्बानी नमाज ईद के बाद करना लाजमी है। अगर ऐसी जगह कोई कुर्बानी करे जहां ईद की नमाज नहीं होती, देहात में आफ्ताब खुला और दिन चढ़ जाने के बाद भी की जा सकती है, लेकिन जहां कुर्बानी कर रहे हो जब ईद की नमाज पढ़ी जा चुके उसके बाद कुर्बानी करनी चाहिए, पहले कुर्बानी करना जायज नहीं। इसी तरह रात के अंधेरे में कुर्बानी करना जायज नहीं। और कुर्बानी के सवाब में कोई फर्क नहीं पड़ता, पहला दिन, दूसरा दिन, तीसरे दिन, तीनों दिन मुकम्मल है कुर्बानी के। इसलिए कसाईयों के पीछे भागे भागे फिरना, उनकी मिन्नत करना, उनको जानवर से ज्यादा पैसे देना और परेशान होना, इसकी कोई जरूरत नहीं। खुदा आलिमुल गैब है, वो जानता था कि कयामत के करीब मुसलमान ज्यादा हो जाएंगे, कुर्बानियां बहुत होंगी, कसाईयों का तार बैठ जाएगा, इसलिए मालिक ने तीन दिन कर दिए। अगर एक दिन होता तो 3,000 की बेड़ी कसाई 4,000 में बुला के ला देते। उसने इसीलिए तो 3 दिन रख दिए ना, कि पहले दिन अगर मौका नहीं लगा तो दूसरे दिन करो, तीसरे दिन करो, मैं मंजूरी में कोई फर्क नहीं रखता। अल्लाह की रजा के लिए करो, अपनी कुर्बानी को अपने हाथ से करो। अल्लाहुम्मा तकब्बल मिन्नी, या अल्लाह मेरी तरफ से कबूल फरमा। कमा तकब्बल का मिन खलीली का व हबीबी का मोहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या अल्लाह जैसे तूने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ से कबूल किया, हजरत मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से कबूल किया, मेरी तरफ से भी जो ये कबूल फरमा। दुआ मांगनी चाहिए, ये ठीक नहीं। उधर छुरी चला, उधर फड़िए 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 फड़िए, और रस्सी ला और रस्सी ला और टाफला चुकला कलेजी गुर्जा वास्ते, छुरी भी चल रही है, काम भी हो रहा है। ये सारे मसले पका के कुर्बानी का गोश्त बराबर तोल के तकसीम करो। एक आदमी को अगर दे दोगे, पहले यार जरा मेहमान बैठे हैं थोड़ा सा दे देना, मेरा फिर काट लेना, बोलेंगे तो नहीं, दिल में आ जाएगा, सब की कुर्बानी बर्बाद हो जाएगी। इसी तरह से बड़े बड़े लोग चलाक पैदा हो गए, मंडी से या सड़क से गाय खरीद ली, मंडी से ये गाय से गाय खरीद ली, और फिर देखा कि अगर इसको खड़ी करके बेचूं तो इतनी रकम नहीं बनती, चलाकी क्या मारी, इतनी रकम इसकी मुनसबी थी गई है, एक हिस्सा मेरा, एक वसायदा, एक डिवायदा, एक कादरेदा, एक रहीमेदा, एक हिस्सा बाकी बचावद है घिन्ना हो बेता। अब पे रकम बढ़ाई, अपना हिस्सा मुनाफे में रख लिया, लोगों को हिस्सा हिस्सा करके लगा दिया। किसी आलिम से जाके पूछ लो, सबकी कुर्बानी खराब हो गई। जब तक 4 आदमी बैठकर रकम ना बना दे, 2 आदमी 4 आदमी के इसकी रकम इतनी है, उसके बाद उसके हिस्से कठो हिस्से बनाओ। इसी आरोप कर रहा हूं, सुनता रहता हूं ना कि लोगों को पता नहीं चलता, और 4 पैसे मारने वाला अपने भी हिस्से को बर्बाद करता है, दूसरे का भी बर्बाद करता है। इसी तरह से उस आदमी के साथ हिस्सा मिलकर करना जो अल्लाह के सिवा कब्र की पूजा करता है, कब्रों को सजदा करता है, दरख्तों को सजदे करता है, इधर उधर कब्रों की मिट्टी चाटता फिरता है, फिर भी हिस्सा जायज नहीं होगा, कुर्बानी बर्बाद हो जाएगी। अल्लाह के नाम पे कुर्बानी करनी है तो सारे अल्लाह वाले ही होने चाहिए, कब्र दी मिट्टी चट्टा नारा हिक ना होवे। फातिहा पढ़ो, उनके लिए मगफरत की दुआ करो, उनकी तरफ से कुर्बानी करो, माँ बाप की तरफ से करो, रिश्तेदारों की तरफ से करो, अपने पीर और बुजुर्ग मुर्शिद की तरफ से करो, कोई हर्ज नहीं। लेकिन जिसका तरीका गलत हो, शिर्क करता हो, वहां जायज नहीं। इसी तरह से कुर्बानी का गोश्त बराबर तकसीम करो। फिर
अगर सब की रजा मंदी हो खाल के बारे में, सब की रजा मंदी हासिल करो, एवं रो पाके एक बंदा ना ठीक बन जे, बल्कि सब की रजा मंदी से कुर्बानी की खाल को जहां देना हो गरीब बहन को दे सकते हो, बशर्ते गरीब हो, गरीब मासी को दे सकते हो, गरीब भाई को भी दे सकते हो, मदरसे के तालिब इल्मों के लिए भी इस्तेमाल हो सकता है, हकदार हैं जो कुरान पढ़ते हैं, अल्लाह का दीन पढ़ते हैं। लेकिन तुम क्या करते हो, वो जी जेड़ा बूढ़े चावा आया बल चाह गया ना, हूं असा तो कुर्बान नहीं करनी है, जेड़ा चाह गया चाह गया, ये जायज नहीं है, इस तरह से नुकसान होगा। आपको मालूम नहीं ये बड़ा नाजुक मसला सदकात वाजिबा का, कुर्बानी की खाल बेचकर जो पैसे तुमने बदले में लिए हैं खुले पैसे हैं, तुम बंधे हुए वहां रखकर खुले हुए नहीं उठा सकते। कुर्बानी की खालों के पैसों से तुम मस्जिद में लोटे नहीं रख सकते, सफे नहीं खरीद सकते, मस्जिद का बिल नहीं भर सकते, इमाम की तनख्वाह नहीं दे सकते, कुआं नहीं बना सकते, सराय नहीं बना सकते। ये कई लोग हैं ना, मदरसा बनाने से पहले कई साल पहले कुर्बानी की खालों के पैसे इकट्ठे करके रख लेते हैं, इनकी कुर्बानी जायज नहीं, जाओ मुफ्तियों से मसला पूछ के आओ। इसलिए जो मुसाफिर चलता चलता मर गया, खाल के पैसे तेरे पास हैं, शहीद इस्लाम अगर अल्लाह वास्ते कफन डालना है तो डाल दे, वरना नंगा दफन करते कुर्बानी की खाल के पैसों का कफन खरीद कर तुम नहीं डाल सकते। इसलिए कि वो तुम्हारे माल का कैसे मालिक बनेगा, वो तो अपना ही छोड़ फरमाए, हर चीज उसकी मखलूक और वो सबका खालिक। जबकि शहीद इस्लाम की तसानीफ ऑनलाइन पढ़ भी सकते हैं, इसके अलावा इस वेबसाइट पर आप सुन सकते हैं मुमताज उलमाए कराम के इस्लाही बयाना। इसलिए अल्लाह पाक जल्ले शानू ने कुरान करीम में लाल कर दिया, फरमाया कुल अतीउल्लाह वर रसूल। www.shahideislam.com